सभी भक्त हमारे साथ में बोलेंगे। ओली भूली बगिया झुके अरे अंधियरिया झुके अरे अंधियरिया बोरा करी पति जाल ओली माए। ऐसे नहीं मैया, पीछे वाली मैया मुड़ के हाथ लगाए हुए थे, हमारी निगाह है, ऐसे नहीं। देखो आज और कहेंगे कल और तुमसे कहेंगे, फिर हम परसों कहेंगे ही नहीं तुमसे, कतई ना बोलियो। पीछे वाली मैया ऊपर हाथ कर लो, तुम्हें भगवान की कसम है। सभी मैया ऊपर हाथ करेंगे आनंद के साथ। पीछे वाले भैया ओली भूली बगिया झुके अरे अंधियरिया झुके अरे अंधियरिया बोरा करी पति जाल ओरी माए। मैया जसोदा को उन महल में नहीं जाओ रे माई। हे राधा करो के देखो मैया जसोदा को, ओ मैया जसोदा को उन महल में नहीं जाओ रे माई। जितनी देर कहो उतनी देर असर है तुम पे, फिर असर ना है। जब बताओ जैसे तुम पे नाए बोलो जा तो ओठ ही चला रहे हो, थोड़े झूठे झूठे। अगर नाए बोलो जा तो हाथ ही चला रहे हो। देखो ताली बजाने से बड़ी फायदा है। क्या फायदा है? लोग तो ये कहते हैं कीर्तन में ताली, भोजन में थाली में भोजन, जो कहते हैं भोजन में थाली, और कहते हैं ससुराल में कितनी जल्दी सेवा भैया ने कह दी थाली। लेकिन हमारे परिचित महाराज दिमाग से तो गलत बात है। हाँ, कीर्तन में ताली, भोजन में थाली, और ससुराल में अगर साला नहीं है तो वो ससुराल नहीं है।
साली आज एक कल दूसरे घरे चली जे लला खटिया हाथ ही बिछाओ बरे तो साला नहीं है तब तक वो ससुराल नहीं है। और एक फायदा रहता इनमें, ताली जब बजे एक तो 5 में मखरियां ना आई, दूसरी फायदा जाए एक दूसरे को मौका नहीं लगे, जो जेब में हाथ डाल लो या तो गुलका मार लो, चोरी करना ही पे ना गुलका मार पे। और जितनी ऊंची ताली बजे जितनी ऊंची ताली बजे उतनी जल्दी आपका ऊपर भगवान से सुनाई होगी, उतनी जल्दी भगवान से आपकी सुनाई होगी। ये मत सोचना कि ऊपर जल्दी जे है, जल्दी नहीं जे हो, जल्दी सुनाई होगी भगवान की। और हृदय के सामने अगर बजाओगे ना तो कर्म रेखा बढ़ती है। सभी भक्त बोलेंगे परिचित तुम्हारा ये सो लग रहा मोए। अभी जो कथा करके आए हमें काफी भाई उस गांव को जानते भी हैं जो छिछोरा के पास में पड़ता है, जो ढोलना के पास में। कथा 4 दिन हो गई थी हमें गात गात। एक बड़ी बूढ़ी जैसे मैया हमारी बैठी से बैठी रहे, जब ही हम कथा गए तभी रोवन लगे, और जब ही कथा हम बंद कर दे तब ही चुप हो जाए। तो हमने सोची बात कहाँ है, जब मैया रोवत तो रोवत आरती भाई। तो हम सबसे पहले माँ के पास में गए, मैंने कही माँ आप जब भी हम कथा गाते हैं तो तुम रोने लगती हो, और बंद कर देते हैं तो तुम चुप हो जाती हो, कहाँ लड़ गया। जवाब दो लल्ला जय मत पूछो। नहीं माँ हमने की कहा बात कि लल्ला जय मत पूछो, हमारे पढ़ा तो पढ़ा, हम चले गए 2-4